पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना 15 जिले में घड़घड़ी सह वर्षा संभावना। राज्य में जारी रही ग्रीष्म प्रभाव। एहारी मध्य एक आश्वस्तिकर खबर मिली। राज्य में प्रबल ताती मध्य केतेक स्थान में सामान्य वर्षा बा घड़घड़ी सहित वर्षा हो पारे। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु यह आकलन करा जायछि। राज्यर कलाहांडी, कोरापुट, कंधमाल, रायगड़ा, गजपति, बौद्ध, अनुगुल, ढेंकानाल, देवगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर और केन्द्रापड़ा परी जिले में वर्षा घड़घड़ी होबार संभावना रही।